तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं हार्ड साउंड्स के बारे में। तो ये एग्जामिनर का वन ऑफ द फेवरेट क्वेश्चन हो जाता है जब हम लोग सीवीएस में सही से एग्जामिनेशन नहीं कर पाते या वाइवा में कहीं अटक जाते हैं। तो फिर वह एग्जामिनर जो है वो बेसिक क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो सबसे पहले है कि टोटल 4 हार्ड साउंड होते हैं, S1, S2, S3 एंड S4। तो हमें क्या-क्या ध्यान रखना है? सबसे पहले ये जो S1, S2 जो है ये हमेशा फिजियोलॉजिकल हार्ड साउंड है। एक सेकंड, ये फिजियोलॉजिकल हार्ड साउंड है, ठीक है? S1 एंड S2 फिजियोलॉजिकल है और S3 जो है, S3 ये फिजियोलॉजिकल भी हो सकता है एंड पैथोलॉजिकल भी हो सकता है। अभी किन किन कंडीशन में होता है ये अभी हम आगे देखेंगे। और S4 जो है ये हमेशा ऑलवेज पैथोलॉजिकल होता है, ठीक है? तो अब हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट हार्ड साउंड के बारे में, यानी कि S1 के बारे में, ठीक है? S1 हार्ड साउंड। अब सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि व्हाई डज इट हैपन? तो S1 हार्ड साउंड क्यों होता है? तो सबसे पहला तो रीज़न है कि ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वॉल्स। एवी वॉल्स, अब एवी वॉल्स सबको पता है कौन कौन सा है, मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है? तो अब हम इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं। फ्रीक्वेंसी जो फर्स्ट है वो है फ्रीक्वेंसी के बारे में। तो जो S1 हार्ड साउंड का फ्रीक्वेंसी है वो है, S1 हार्ड साउंड का फ्रीक्वेंसी जो है वो है मीडियम टू हाई फ्रीक्वेंसी। मीडियम टू हाई फ्रीक्वेंसी, ठीक है? अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स कंपोनेंट्स के बारे में। तो इसके जो S1 हार्ड साउंड है इसके 2 कंपोनेंट है। कौन कौन से कंपोनेंट है? सबसे पहला है M1 कंपोनेंट और सेकंड जो है वो है T1 कंपोनेंट। M1 बोले तो माइट्रल कंपोनेंट और T1 बोले तो ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। अब ये क्यों होता है? ड्यू टू क्लोजर ऑफ माइट्रल वाल्व एंड ड्यू टू क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड वाल्व, ठीक है? सिंपल है, माइट्रल वाल्व की वजह से, क्लोज होने की वजह से माइट्रल कंपोनेंट और ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोज होने की वजह से। अब हम आते हैं नेक्स्ट फीचर कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। बेस्ट हर्ड एट द एपेक्स ऑफ हार्ट एंड विद द डायफ्राम ऑफ स्टेथोस्कोप, ठीक है? तो S1 हार्ट साउंड जो है वो हमें एपेक्स ऑफ द हार्ट साउंड और विद द हेल्प ऑफ डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप से हमें सुनना होता है, ठीक है? अब हम कंडीशन है जहाँ जो S1 हार्ट साउंड है वो लाउड यानी तेज सुनाई देता है और कुछ कंडीशन है जहाँ S1 सॉफ्ट सुनाई देता है। तो सबसे पहला जो कंडीशन है जहाँ, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे लाउड वाला। तो कुछ कंडीशन है जैसे अब टाइकीकार्डिया किसी को है तो यानी दिल तेज़ धड़क रहा है तो ऑब्वियसली जो S1 हार्ट साउंड है वो तेज़ हो जाएगा। थिन पेशेंट है, पेशेंट का चेस्ट जो है वो थिन है, या फिर मेटल स्टेनोसिस हो गया हो, या फिर हाइपरडायनेमिक सर्कुलेशन हो। इन कंडीशन, किन किन कंडीशन में होता है? प्रेगनेंसी है, फीवर है, एनीमिया है, ये सब कंडीशन में S1 जो है वो लाउड सुनाई देता है। अब हम आते हैं सॉफ्ट फर्स्ट हार्ट साउंड में। ये किन किन कंडीशन में? अब जिसके अपोजिट हो जाएगा, वहाँ टैकीकार्डिया था तो यहाँ ब्रेडिकार्डिया में सुनाई देगा। कोई मोटा पेशेंट हो, ओबीस पेशेंट हो, या फिर पेशेंट विच इज इन शॉक, या फिर पेशेंट को इम्फाइसीमा हो, ठीक है? तो इस सब कंडीशन में सॉफ्ट हार्ट साउंड सुनाई देगा। अब हम आते हैं डायरेक्ट सेकेंड हार्ट साउंड में। फर्स्ट हार्ट साउंड कंप्लीट हो गया, अब हम आते हैं सेकेंड हार्ट साउंड में। अब ये क्यों होता है? ड्यू टू क्लोजर ऑफ ऑर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है? अब हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में आते हैं। तो सबसे पहला जो अपना कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है फ्रीक्वेंसी इसका भी मीडियम टू हाई है, ठीक है? अब इसके कंपोनेंट, इसके भी 2 कंपोनेंट है, 2 कंपोनेंट है। फर्स्ट इज ऑर्टिक कंपोनेंट एंड सेकंड इज पल्मोनरी। इसको A2 बोलते हैं एंड इसको P2, A2 एंड P2 कंपोनेंट्स। अब हम आते हैं फर्स्ट कंपोनेंट यानी कि ऑर्टिक कंपोनेंट में क्या क्या होता है? तो जो ऑर्टिक कंपोनेंट है, ये ऑर्टिक कंपोनेंट अब हमें कहाँ से देखने को मिलेगा और कैसे सुनना होता है? तो ये हमें सबसे पहले तो राइट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में हमें सुनाई देता है। अब यहाँ पर इसके अलावा, इसके साथ साथ
एपेक्स पे भी सुनाई देता है। लेकिन जो पल्मोनरी कंपोनेंट है वो सिर्फ हमें पल्मोनरी कंपोनेंट हमें जो है वो सिर्फ लेफ्ट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में ही सुनाई देता है। ठीक है, अब ये दोनों हम किससे सुनेंगे? ये सेम अगेन डायफ्राम ऑफ स्टेथोस्कोप से हमें सुनना होता है। अब आते हैं जो ये दो कंपोनेंट है A2 एंड P2, ये इंस्पिरेशन के टाइम और एक्सपिरेशन के टाइम क्या हो जाता है? तो जो इंस्पिरेशन के टाइम है वो क्या होता है, A2 जो है वो पहले क्लोज हो जाता है P2 से, इसलिए हमें एक स्प्लिटिंग साउंड सुनाई देता है जो कि फिजियोलॉजिकल है। ठीक है, और एक्सपिरेशन के टाइम A2 जो है P2 के साथ साथ क्लोज होता है, इसलिए हमें कोई भी स्प्लिटिंग नहीं सुनाई देता है। अब हम आते हैं एबनॉर्मलिटीज़ ऑफ S2। तो सबसे पहले है एब्सेंट S2। कोई पेशेंट हो, ओल्ड एज पेशेंट, साथ में उसको ऑर्टिक स्टेनोसिस हो चुका हो, उसमें S2 हार्ट साउंड नहीं सुनाई देगा। अब सिंगल हार्ट साउंड किस में होगा? अब जैसे कि किसी को टेट्रालॉजी ऑफ फैलोट हो, इन कंडीशन में सिंगल S2 सुनाई नहीं देगा। अब स्प्लिटिंग ऑफ S2 अभी हमने देखा था, नॉर्मली इंस्पिरेशन के टाइम सुनाई देता है, विच इज फिजियोलॉजिकल। ठीक है, अब ये हुआ। अब हम आते हैं